बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, आज असी ना मिठिया सेवियां ना दूसरियां फिरनी इस तरह ही तुहानू सेवियां बनानियां दिखाऊँ। देखो एडे एडे पीस रखे मैं सेवियां दे। ठीक हो गया जी। इन्हू हुण असी उबाइल करांगे। ते ए देखो पानी उबलन दिया, यानी कि पानी रख दिता सी उपर कढ़ाई दे विच। इनू असी इहदे विच पावांगे ते बाकी काम असी हुण तुहानू दिखाने आ करके कि सेवियां दा की बनाना। अच्छा जी, अग असी जला लई, ए रख ली असी पतली कढ़ाई, उधर ज़रा सवैयां होण ते इधर असी अपना तड़का लगा दईए। ठीक हो गया। ते हुण असी पाईए विच ऑयल, थोड़ा जिहा पाने आ ऑयल पाने आ। अच्छा जी, हुण ए देखो असी ना पाउण लगे हाँ ऑयल विच। इहदे विच थोड़े जे मसाले अपने ब्राउन करांगे। अज बिल्कुल नहीं मिठियां बनावांगे जी, जे फिरनी हुंदी है इहियां चीज़ां हुंदियां, फिरनी वगैरह मिठियां सेवियां। ते असी अज नवीं ही रेसिपी तुहानू बना के दिखाने हैं जी। ते साडे घर तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे बहुत शौक नाल खांदे हैं, तो असीं क्या तुहाडे नाल भी असी ये शेयर कर लईए। ठीक हो गया जी। ते ऑयल साडा होण दिया गरम, ते ए जाएगा हुण इहदे विच प्याज छोटा छोटा बरीक बरीक कटिया आ। अच्छा जी, पा दियां सी हरियां मिर्चां, पा दित्तियां, प्याज सारा ब्राउन होण दिया। इस तो बाद असीं होर भी चीज़ां पाने हैं, थोड़ा ब्राउन कर लईए। ते लाल टमाटर हो गए, देखो टमाटर पा दित्ते। इस तो बाद असीं तुहानू दसदे कि किहड़े मसाले लेंगे। हाफ चमची हरा मिर्च, खुश्क पिसा मसाला, चाट मसाला, हाफ चमची नमक दी। अच्छा है, हम मिर्च मसाले सारे जाएंगे ये पाने तो साड़ियाँ उधर सेवियां उबलन डईयां ने, वो भी तुहानू दिखाने हैं। ते थोड़ा जिहा पानी का छट्टा भी लगा दिए ये नाल ही। ठीक हो गया जी। इस तो बाद हम जान गया है ना, अस बरीक बरीक आलू कट के रखे हुए सी, आलू भी ये नाल ही जाएंगे। ये आलू पा दिते। ते थोड़ा जिहा असी मसाला हुण भुन लिया। सेवियां साड़ियां उबल गईयां, ते इन्हां नूं हुण असी ना एक बार ठंडे सादे पानी च कढ लईए। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, हुण इहदे विच थोड़ा जिहा असी पानी पाईए ते 2 मिनट लई ना इहनूं दम ते रखदे आं। ते इस तो बाद ये पक जाती है, तो सेवियां असी अपनियां ठंडियां होण डईयां ने वो विच पाने आ। ते ना ये शायद तुसी खादियां होण ना, दूध ना दूसरा चीज़ां होंदियां जिहड़ियां पाने वालियां कि दूध लै आओ, कस्टर्ड पाउडर ले आओ जी, मिठियां चीज़ां हर टाइम मिठियां इस तरह भी खा के देखा करो जी। ना मावे की जरूरत नहीं, यह जिहियां चीज़ां की जरूरत नहीं, तो इस तरह भी आसानी नाल बन जांदियां जी। चीज़ां घर पईयां होण ते आसानी नाल बनाया करो जी। हाँ जी, ये देखो साढ़े आलू पक गए, तकरीबन पूरे ही पक गए है जी आलू साढ़े। ते बरीक बरीक कतरिया करके पाइया हुई सी ना, ते पक गए चेक किते असीं। ते इस तरह दी बना के एक बार बना के खा के देखनी आ, ते मेरी नवीं रेसिपी तुहानू किदां दी लगी। ते यकीन मनो कि एक बार बनाओगे तो बार बार खाओगे। ते हुण असीं पाउण लगे हैं सेवियां ना, असीं उबाल के धो लईआं असीं, ते हुण इन्हां नूं विच इहदे शिफ्ट कर दांगे इस तरह। ते इहनूं ज़रा हल कर लईए, हल करके ते थोड़ा जिहा पका ली, क्योंकि ये तो उबल के ही पक गई ना, उबाले च ही पक गई। इन्हां दा पकाना तो एडा लाजमी नहीं है। ते लेकिन ये मिर्च मसाले भी असीं हुण हल करने हैं, यह भी तुहाडे दिखाना जरूरी है कि मिर्च मसाले भी हल, ज़ाहिर सी बात खाने आ ते मिर्च मसाले जरूरी आ इहदे विच पाने। ते यह हुण थोड़ी देर लई असीं दम ते रखांगे। फिर इस तो बाद थोड़ा जिहा धनिया वगैरह पावांगे तो तुहानू कढ़ के दिखाने आ। ते जे साडी रेसिपी तुहानू पसंद आई होवे तो फॉलो लाइक सबसक्राइब ते प्यारा जिहा कमेंट जरूर कर देना जी।
ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਦਮ ਤੇ ਲਗਾਉਂਦੇ ਆ, ਦਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਢੱਕਦੇ ਤੇ ਇਹ ਲਗਾਤਾ ਹੁਣ ਦਮ, ਤੇ 2 ਮਿੰਟ ਦੀ ਦਮ ਲਗਾ ਦਈਏ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਦਮ ਖੋਲ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦਈਏ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਨੇਮਤਾਂ ਨਵਾਜ਼ੀਆਂ। ਤੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਸਾਡੀਆਂ ਸੇਵੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤਿਆਰ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਚ ਮਸਾਲੇ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪਾਣੇ ਆ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਮਿਰਚ ਮਸਾਲੇ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪਾਏ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਚ ਮਸਾਲੇ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪਾਣੇ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਪਲੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਫਿਰ ਦੇਖਣਾ ਜ਼ਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫਾਈਨਲ ਲੁੱਕ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ, ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਾ ਕੇ ਟਰਾਈ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਆਪ ਵੀ ਖਾਣਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖਿਲਾਉਣਾ, ਤੇ ਪਲੇਟ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਮਾਜ਼ਰਤ ਨਾਲ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਹਰਾ ਧਨੀਆ ਪਾਉਣਾ ਹੀ ਭੁੱਲ ਗਏ ਸੀਗੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹਰਾ ਧਨੀਆ ਵੀ ਪਾ ਕੇ ਦਿਖਾ ਦਈਏ। ਮਿਰਚ ਮਸਾਲੇ ਵਾਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾਈਆਂ ਤੇ ਹਰਾ ਧਨੀਆ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤੇ ਨਾ ਫਲੇਵਰ ਆਉਂਦਾ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪਿਆਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਅੱਛਾ ਫਲੇਵਰ ਆਉਂਦਾ। ਤੇ ਇਹ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਕਸੂਰੀ ਮੇਥੀ, ਖੁਸ਼ਕ ਮੇਥੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ, ਇਹ ਉਹ ਹੋ ਗਈ, ਅਸੀਂ ਪਾ ਲਈ। ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਧਨੀਏ ਨੂੰ ਵੀ ਹਿਲਾ ਲਈਏ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਕੋਲ ਹੀ ਪਿਆ ਸੀਗਾ, ਬਸ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਧਨੀਏ ਤੇ। ਤੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਧਨੀਆ ਵੀ ਪਾ ਲਿਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਲੁੱਕ ਦੇਖੋ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹਦੀ ਫਾਈਨਲ ਲੁੱਕ ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਧਨੀਆ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਲੱਗਣ ਡਈ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਨੀਆ ਮਸਾਲਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਾ ਕੇ ਦਿਖਾਈਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀਆਂ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹਦੀ ਫਾਈਨਲ ਲੁੱਕ। ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹਦੀ ਫਾਈਨਲ ਲੁੱਕ, ਤੇ ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਣਾਓ ਤੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਣਾਓਗੇ ਤੇ ਬਾਰ ਖਾਓਗੇ ਸੇਵੀਆਂ ਜੀ। ਹਰ ਟਾਈਮ दूध ਵਾਲੀਆਂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ, ਮਿੱਠਾ ਖਾ ਕੇ ਇਨਸਾਨ ਤੰਗ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਇੱਕ ਦਫਾ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀਆਂ ਤੇ ਦੇਖਣੀਆਂ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਜੀ ਸੇਵੀਆਂ। ਦੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿल्लाह ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਸਾਨੂੰ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।